आखिर एक बर्ड्स अपनी पंख खुद ही क्यों तोड़ देता है? क्या ये सच में अपनी जान बचाने के लिए ऐसा करता है? वेल, ये है किलडियर बर्ड्स, जो अपनी पंख टूट जाने का नाटक करके किसी को भी बेवकूफ बनाकर ध्यान भटका देता है। लेकिन ये नाटकबाजी इसकी सबसे बड़ी चाल है, क्योंकि जब भी कोई शिकारी इसके घोंसले के नजदीक पहुंच जाए तो ये पक्षी अचानक जमीन पर गिरकर अपनी पंखों ऐसे झटपटाता है जैसे इसका पंख सच में टूट ही गया हो। पर ये देखकर जैसे ही शिकारी इसके पीछे भागता है तो ये पक्षी शिकारी को अपने घोंसले से दूर ले जाकर अचानक उड़ जाता है और उसके बच्चे पूरी तरह सुरक्षित रहते हैं।